स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम सीखेंगे सी फॉर बिगिनर PLL। इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि PLL जो है टोटली 6 सिचुएशन रहता है, यानी हम लोग 6 एल्गोरिदम याद करने होंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आप देख पा रहे हो कि इसमें एक तरफ हेडलाइट दिख रहा और इधर भी नहीं है, इधर भी नहीं है, इधर भी, मतलब 3 साइड में सॉल्व नहीं है। एक ही साइड में थोड़ा हेडलाइट एक दिख रहा और 3 तरफ में कुछ भी नहीं है। तो हम लोग ये एल्गोरिदम से इसको सॉल्व करेंगे, मतलब चारों तरफ हेडलाइट हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन पे आपको दिखेगा। तो आप देख पा रहे हो एक तरफ सॉल्व है हमारा, इधर हेडलाइट, इधर हेडलाइट और इधर भी हेडलाइट। तो एक सिचुएशन में आप समझ गए। तो इसमें ये वाला एल्गोरिदम हम लोग यूज करेंगे। आप देख पा रहे हो कि तो आप देख पा रहे हो इधर भी हेडलाइट बन गया और इधर भी बना और इधर भी और इधर, यानी कि चारों साइड हमारा हेडलाइट बन गया। ये हमारा दूसरा सिचुएशन। तो मतलब इसके बाद और 4 है हमारा सिचुएशन, और 4 रहता, 4 एल्गोरिदम और याद करना रहता है। ये तो हो गया हम लोग का पहला और दूसरा। ये आने के बाद आप देख सकते हो ये जो ग्रीन है रेड में जाता और रेड वाला ग्रीन में आता। ऐसे ये दोनों भी सेम है, चेंज होता, आमने सामने नहीं रहता, प्लस जैसे नहीं रहता। ये दोनों HPs आमने सामने, ये साइड का रहता, लेफ्ट का, राइट का और फ्रंट का रहता। और ऐसे देखा जाए तो ये इधर जाता, ये इधर आता और ये उधर इधर का। ऐसे इसमें भी 2 सिचुएशन आता है। तो हम लोग इसको सॉल्व कर देते हैं। आप देख पा रहे हो कि हमारा पहला सिचुएशन कुछ इस तरह आया था। एक सॉल्व था और 3 तरफ में हेडलाइट दिख रहा था, इधर है, इधर और इधर 3 साइड हेडलाइट दिख रहा था और एक सॉल्व था। तो इसका एल्गोरिदम आपको ये सॉल्व करने के लिए हम लोग ये एल्गोरिदम यूज करेंगे। ये रेड जो है इधर आता, ये इधर आता, ये इधर, यानी हमारा ऐसे आता ऐसे जाता, ऐसा है। और फिर ये वाला ऐसे जाता, हम लोग को ऐसे घूम रहा, ऐसे जा रहा। हम लोग देखो इधर आता है, ये इधर जाता और ये इधर आता। तो इसके लिए हम लोग एल्गोरिदम ये यूज करेंगे। ये इधर जाता ना, तो इसको एक बार ऊपर करेंगे। ऊपर करने के बाद एक बार इधर U' लगा देंगे और फिर से ऊपर करेंगे इसको, और इस बार इधर जाता, U हो जाता। एक बार और ऊपर करेंगे, फिर इधर जाता, एक बार और ऊपर करेंगे तो ये इधर मैच हो जाता लाइन। फिर नीचे करेंगे, ये भी लाइन मैच हो जाता, और एक बार इधर टर्न करके, बस ऐसा है एल्गोरिदम। तो मैं एक बार और आपको बता दे रहा कि ये कैसे हुआ। तो आप देख पा रहे हो ये सेम सिचुएशन है। तो ये क्या है कि ये जो रेड वाला है हमारा नीचे जाता है, ये ऐसे हम लोग R लगा दिए तो ये नीचे चला गया ना, इधर आ गया। इधर आ गया तो हम लोग एक बार इसको इधर कर देंगे। इधर करने के बाद इसको ये से हम लोग नचा देंगे। नचाने के बाद इधर घुमा देंगे इसको। देखो आप कैसे जा रहा है, ऐसे है ना हमारा R U प्राइम, R U, R U, R U प्राइम। ये लाइन मिल गया ना, वो घूम चुका है। फिर ये लाइन मिल गया, फिर एक बार नचा देंगे, ऐसे सॉल्व कर देंगे। इसका सेम सिचुएशन रहता है, चेंज रहता।
हम लोग इसको दूसरा वाला दिखाता हूँ आपको मैं। आप देख लो दूसरा सिचुएशन, जो कि ये भी बैक में सॉल्व है, बैक साइड में सॉल्व है। और ये जो इधर है लेफ्ट में, ये सीधा डायरेक्ट राइट में जाता और ये लेफ्ट में जाता और राइट का फ्रंट पे आता। मतलब अगला बार ये इधर जाना, ये वाला इधर जाना था, अभी ये इधर जाना है। मतलब इसमें दो सिचुएशन आता है। दो सिचुएशन आएगा तो ये साइड राइट साइड का लेफ्ट में जाएगा और लेफ्ट का राइट में जाएगा। तो हम लोग राइट का बात कर चुके हैं, अभी ये लेफ्ट का बात कर रहे हैं, जो कि लेफ्ट का ये डायरेक्ट इधर जाता, फिर ये इधर, ये इधर, ऐसे है हम। तो इसको भी आप देख लो कैसे सॉल्व होगा। जो जाएगा ये राइट साइड में जाएगा ना, तो हम लोग इसी को नचाएंगे। सेम एल्गोरिथम जैसे ये था वही सेम है, बस साइज बदला हम लोग का। ये इधर लेफ्ट में, राइट में था, लेफ्ट में चला गया है। तो एक बार ऊपर करेंगे और एक बार यू लगाएंगे। बस इसको ऊपर नीचे नहीं करना, ऊपर करते जाओ आप। लास्ट में एक बार करेंगे, ऊपर किया, अभी इधर भगाया। अगला सिचुएशन आप देख लो। अगला सिचुएशन हमारा कुछ इस तरह रहेगा, जो ये एच पी आमने सामने चेंज होता और ये भी फ्रंट पे है, तो ये तो लेफ्ट में जाता नहीं तो राइट में जाता, यही दो रहता। ये दोनों आपस में चेंज होना और ये दोनों आपस में चेंज होना। आप देख पा रहे हो रेड, आप देख पा रहे हो ये दोनों आपस में चेंज होता और ये दोनों आपस में चेंज होता। तो कोई भी हम लोग एक फ्रंट पे रखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इसको। तो एम प्राइम यू M2 U M2 M2 के बाद U M प्राइम और ये आपका लास्ट U2। ये आपका हो गया सर। एक और लास्ट एल्गोरिथम मैं आपको बता दे रहा। ये हमारा लास्ट एल्गोरिथम, जो ये फ्रंट पे है ना, फ्रंट का बैक में जाना और राइट साइड का लेफ्ट साइड और लेफ्ट का राइट में। मतलब अब देख पा रहे हो, जो फ्रंट है वो बैक जाता है, जो ये फ्रंट है तो अगर इधर बैक जाता है, ये राइट में है तो लेफ्ट में जाता। तो इसका एल्गोरिथम आप देखो, M2 U M2 U2 M2 U M2, ये भी सॉल्व हो गया। तो PLL में कुछ ऐसा ही है और कुछ ज़्यादा हार्ड नहीं है। तो 6 का 6 एक बार और जल्दी से बता दे रहा हूँ फटाफट। इसमें हेडलाइट एक भी नहीं है, चारों को चारों साइड में आप देख सकते हो। इसमें हेडलाइट नहीं है, तो इस ये वाला एल्गोरिथम आप लगाना।